Hello everyone, today we will discuss the remaining portion of importance of pH in everyday life. In previous lecture, we discussed about some importances of pH in everyday life. So today we will discuss the fourth importance of pH in everyday life. So self-defense by animals and plants through chemical warfare. Many animals and plants protect themselves from their enemies by injecting painful and irritating acid and bases into their skin. हमारे पास बहुत सारे ऐसे plants हैं, बहुत सारे ऐसे animals हैं, जो अपने defense के लिए, जो उनके enemies होते हैं, उनकी body में या तो particular acid inject करते हैं, या फिर base inject करते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा irritating होता है और बहुत ही ज़्यादा painful होता है. For example, when a honeybee stings a person, it injects an acidic liquid into the skin. कोई भी जो मधुमक्खी है, जब किसी person को काटती है, तो वो उसकी body के अंदर एक acidic liquid को inject करती है. And name of this acidic liquid is, that is formic acid plus methanoic acid. So, when honeybee sting a person, it injects an acidic liquid and name of the acidic liquid is formic acid plus methanoic acid into the skin. Clear? And which cause pain and irritation. क्योंकि जब भी आपने कभी भी अगर experience किया है, तो मधुमक्खी किसी person को अगर काटती है, तो बहुत ही ज़्यादा pain और irritation होता है वहाँ पे. So, how can we treat it? So, it is treated by rubbing mild base like baking soda. अब हमने ऐसा क्यों किया कि अगर किसी भी honey bee ने sting किया है, तो वहाँ पे हम क्या apply करेंगे? Baking soda. Why? This is because being a base, baking soda neutralizes the acidic liquid inject by bee sting and cancels its effect. जो acid है, उसके effect को जब हमने mild base उसके ऊपर apply किया, उसने completely cancel out कर दिया. और इसी वजह से जो irritation and pain था, वो ठीक हो जाएगा. Clear? So always remember, honey bee sting contain acidic liquid and name of the liquid is formic acid plus methanoic acid. In the second case, when a wasp sting, wasp, सबको पता है क्या होता है? When a wasp stings, it injects an alkaline liquid. Alkaline liquid मतलब a base into the skin. जब भी कोई wasp किसी person को bite करता है, तो वो उस person की body में alkaline base या alkaline liquid जिसको हम base बोलते हैं वो उस person की body में inject करता है. अब यहाँ पे देखिए उसने अगर base inject किया तो how to treat it? By applying or by using mild acid. So it is treated by rubbing mild acid like vinegar or lemon. आप वहाँ पे vinegar या फिर lemon apply कर सकते हैं. Clear? In some cases, आपने देखा होगा कि जब भी किसी person को bee sting होता है या wasp sting होता है, तो वहाँ पे normally as a home remedy क्या किया जाता है? कोई भी जो metal है, उसको rub करके वहाँ पे apply कर दिया जाता है. But that is wrong. That method is only applicable in the case of honey bee sting. Why? Because metal oxides are basic in nature. Right? So, अगर किसी person को honey bee ने sting किया, that means उसकी body में क्या गया? Acid गया. Acid को neutralize करने के लिए क्या चाहिए? हमें base चाहिए. तो वहाँ पे हम क्या apply करेंगे? कोई भी metal object जिसके ऊपर थोड़ा बहुत rusting हुआ हो, उसको rub करके हम वहाँ पे apply कर सकते हैं. But in the case of wasp sting, जब हम बात करेंगे wasp की, वहाँ पे हम metal oxides जो हैं या कोई metal जो है उसको rub नहीं कर सकते. Why? Because wasp ने already body के अंदर base inject किया. हम उसको cancel out करने के लिए acid उसके ऊपर apply करेंगे. लेकिन यहाँ पे तो ये base है, तो अगर हमने base के ऊपर base ही apply किया, that means जो irritation और pain है, उसका amount increase हो जाएगा. वो increase हो जाएगा. Clear? So metal oxides जो है वो हमें सिर्फ वहीं यूज करना है जब हनी बी ने स्टिंग किया हो. क्लियर? सो इसके बाद हम आते हैं थर्ड वन. सम प्लांट्स आल्सो गिव
पेनफुल स्टिंग्स. हमारे पास कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो सेल्फ डिफेंस के लिए पेनफुल स्टिंग्स उनके अंदर होते हैं. फॉर एग्जाम्पल नीटल. नीटल इज अ वाइल्ड प्लांट फाउंड इन फॉरेस्ट. फॉरेस्ट में ये अवेलेबल होता है, वहां पे मिलता है. द नीटल लीव्स हैव स्टिंगिंग हेयर. उसके ऊपर बहुत छोटे छोटे स्टिंगिंग हेयर्स होते हैं, बहुत ही फाइन हेयर्स होते हैं. ठीक है. व्हेन अ पर्सन happens to touch the leaves of a nettle plant, the stinging hairs of the leaves inject methanoic acid into skin. जब भी कोई person nettle plant के पास आता है तो उसके जो stinging hairs हैं वो उस person की body में acid inject करते हैं. कौन सा acid inject करेंगे? That is methanoic acid. Clear? So अगर methanoic acid body के अंदर जाएगा तो वहां पे बहुत ज्यादा pain और इरिटेशन होना स्टार्ट हो जाएगा. एक बर्निंग सेंसेशन वहां पे स्टार्ट हो जाएगी. क्लियर. एंड इट इज ट्रीटेड बाय यूजिंग माइल्ड वेज. तो ऑब्वियस है कि अगर बॉडी के अंदर एसिड गया तो उसको हम कैसे न्यूट्रलाइज करेंगे? बाय अप्लाइंग माइल्ड वेज. हेयर इज अ वेरी इंटरेस्टिंग फिनोमेना. इवन नेचर इटसेल्फ हैज प्रोवाइडेड रेमेडी फॉर द नीटल स्टिंग इन द फॉर्म ऑफ अ डॉग प्लांट. जो नेचर है वो हर चीज को बैलेंस ऑटोमेटिकली कर देती है. कैसे? हम यहाँ पे बात कर रहे हैं नीटल प्लांट की. नीटल प्लांट फॉरेस्ट में इजीली अवेलेबल होता है, वहां पे ग्रो होता है. लेकिन जहां पे नीटल प्लांट ग्रो होता है उसके आसपास के एक पर्टिकुलर रेडियस के अंदर एक अनदर प्लांट होता है जिसका नाम होता है डॉग प्लांट. क्लियर. और अगर किसी पर्सन को निटल प्लांट का स्टिंग जो है वो लग गया है और एसिड बॉडी के अंदर गया है, इरिटेशन हो रहा है, बहुत ज्यादा बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, तो हम क्या करेंगे? जो डॉग प्लांट है जो उसके नियर बाय प्रेजेंट है उस डॉग प्लांट को लेके उसके ऊपर अप्लाई करेंगे, रब करेंगे. एंड इट इज अ ट्रेडिशनल रेमेडी फॉर द निटल लीफ स्टिंग इज टू रब द स्टंग एरिया ऑफ द स्किन of the person with the leaf of the dog plant. अगर आपके पास कहीं पे भी किसी भी पर्टिकुलर प्लेस पे नीटल प्लांट का स्टिंग है तो आप वहां पे क्या करेंगे? डॉग प्लांट को उसके ऊपर रब करेंगे. एक्चुअली ऐसा क्यों हुआ? एक्चुअली द लीव्स ऑफ डॉग प्लांट कंटेन सम बेसिक केमिकल्स इन देम विच न्यूट्रलाइजेस द एसिडिक स्टिंग ऑफ द नीटल प्लांट लीव्स एंड गिव्स रिलीफ. तो अगर जो हमारा नीटल प्लांट है उसके अंदर एसिड है, जो डॉग प्लांट है उसके अंदर बेस है, तो अगर कहीं पे नीटल प्लांट टच हुआ तो हम उसके ऊपर डॉग प्लांट अप्लाई करके उसको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं. तो जो बर्निंग सेंसेशन है उसको हम खत्म कर सकते हैं. क्लियर. इसी तरह से एक और इंटरेस्टिंग फिनोमेना है हमारे पास कि एसिड्स आर ऑल्सो प्रेजेंट ऑन अदर प्लैनेट्स. हमारे अर्थ पे एसिड्स प्रेजेंट है, एसिड प्रेजेंट है, बेसिस प्रेजेंट है और सॉल्ट्स भी प्रेजेंट है. इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक केमिकल्स प्रेजेंट हैं. क्लियर. लेकिन इसके साथ साथ जो एसिड्स हैं वो अनदर प्लैनेट्स पे भी प्रेजेंट है. इवन आपको सुन के बहुत सरप्राइजिंग लगेगा कि जो कुछ ऐसे प्लैनेट्स भी हैं जहां पे सिर्फ और सिर्फ एसिड्स ही हैं. फॉर एग्जाम्पल द एटमोस्फियर ऑफ प्लैनेट वीनस इज मेड अप ऑफ थिक व्हाइट एंड येलोइश क्लाउड्स ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड. जो आपके पास वीनस प्लैनेट है उसका जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ज्यादा थिक और वाइट और येलोइश कलर का है. उसमें येलो कलर के बहुत सारे क्लाउड्स हैं. तो एक्चुअली दे आर मेड अप ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड. वो सारे के सारे किससे बने हैं? सल्फ्यूरिक एसिड. आप सबको पता है सल्फ्यूरिक एसिड इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग एसिड. सो लाइफ कैन नॉट एग्जिस्ट ऑन द प्लैनेट वीनस. तो इसीलिए वीनस पे लाइफ जो है वो पॉसिबल नहीं है ड्यू टू हाईली एसिडिक एटमोस्फियर. क्लियर. तो ये था हमारे पास इंपॉर्टेंस ऑफ पीएच इन एवरीडे लाइफ. तो यहां तक का जो हमारा पोर्शन है उसमें हमने डिस्कस किए इंडिकेटर्स, एसिड्स एंड बेसिस. इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होगा, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे, दैट इज सॉल्ट्स. तो उससे पहले एक छोटा सा हमारे पास टॉपिक है, दैट इज अबाउट सोर्सेज ऑफ ऑर्गेनिक एसिड्स. हमारे पास बहुत सारे एसिड्स हैं जो ऑर्गेनिक हैं, लेकिन यहाँ पे हम कुछ जो पर्टिकुलर एक लार्ज स्केल पे यूज होने वाले ऑर्गेनिक एसिड्स हैं उनके सोर्सेस के बारे में डिस्कस करेंगे. बिकॉज हमने डिस्कस किया था मिनरल्स एसिड्स कैन बी प्रिपेयर्ड इन
लैब्स, उनको हम लैब्स में बनाते हैं, तो उनके कोई पर्टिकुलर सोर्सेज हमें रिमेम्बर करने की या उनको लर्न करने की कोई जरूरत नहीं है, बिकॉज वो सारे के सारे जो है वो लैब के अंदर बनाए जाते हैं. तो हम बात करते हैं कुछ पर्टिकुलर ऑर्गेनिक एसिड्स की. फर्स्ट इज एसिटिक एसिड. एसिटिक एसिड बहुत ही लार्ज स्केल पे यूज किया जाता है इंडस्ट्रीज में, फूड स्टफ्स में, डाइज में, बहुत सारी चीजों की मैन्युफैक्चरिंग में यूज किया जाता है. सो व्हाट इज द सोर्स ऑफ एसिटिक एसिड? दैट इज विनेगर, जिसको हम सिरका भी बोलते हैं. क्लियर? आफ्टर दैट द सेकेंड वन, दैट इज सिट्रिक एसिड. सिट्रिक एसिड ये तो बहुत ही कॉमन सा है हमारे पास. सिट्रिक एसिड हमें कहां से मिलता है? सिट्रस फ्रूट्स. जितने भी सिट्रस फ्रूट हैं, जितने भी खट्टे फ्रूट हैं, उन सब से हमें सिट्रस एसिड मिलता है, सिट्रिक एसिड मिलता है. आफ्टर दैट लैक्टिक एसिड. लैक्टिक एसिड हमें मिलता है सौर मिल्क से या कर्ड से भी मिलता है हमें. तो जो सौर मिल्क है, खट्टा दूध है या फिर दही है, उससे हमें क्या मिलेगा? लैक्टिक एसिड. आफ्टर दैट टार्ट्रिक एसिड. टार्ट्रिक एसिड का एक लार्ज स्केल पे यूज किया जाता है फास्ट फूड बनाने में. सेकेंडली इसका एक बहुत बड़ा यूज होता है जितने भी लाइक कुरकुरे, चिप्स एंड ऑल, इन सब की प्रोडक्शन में, इन सब की मैन्युफैक्चरिंग में टार्ट्रिक एसिड बहुत लार्ज स्केल पे यूज होता है. शायद ही ऐसा कोई फास्ट फूड है जहां पे टार्ट्रिक एसिड यूज नहीं होता. सो व्हाट इज द सोर्स ऑफ टार्ट्रिक एसिड? दैट इज टैमरिंड एंड अनराइप ग्रेप्स. इमली और जो कच्चे अंगूर होते हैं, अनराइप ग्रेप्स होते हैं, उनके अंदर ये फाउंड होता है. आफ्टर दैट ऑक्सैलिक एसिड. ऑक्सैलिक एसिड हमारी बॉडी के लिए भी बहुत ज्यादा एसेंशियल है और इसका एक बहुत बड़ा सोर्स है जो हमें रेगुलरली, वो एसिड जो है हमें मिलता है फ्रॉम टोमेटोज, टमाटर से हमें ये एसिड मिलता है. आफ्टर दैट फॉर्मिक एसिड. फॉर्मिक एसिड जो है वो मिलता है हमें एंट स्टिंग. जो चींटी होती है उसका जो स्टिंग है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? फॉर्मिक एसिड. क्लियर? एंड आफ्टर दैट टैनिक एसिड. टैनिक एसिड हमें कहां से मिलता है? टी से मिलता है. आपने बहुत बार सुना होगा ये बोलते हुए कि ज्यादा जो चाय है उसको पीने से एसिडिटी प्रॉब्लम हो जाती है. यस ऑफ कोर्स हो जाती है. व्हाई? बिकॉज जो टी लीव्स हैं उनके अंदर क्या प्रेजेंट है? टैनिक एसिड. अगर कोई पर्सन बहुत ज्यादा अमाउंट जो है वो टी का कंज्यूम करेगा तो ऑब्वियसली उसकी बॉडी में जो टैनिक एसिड है उसका लेवल इंक्रीज हो जाएगा. और HCl ऑलरेडी प्रेजेंट है, आप टैनिक एसिड और एक्सेस में ले रहे हो, दैट्स व्हाई जो एसिड का अमाउंट है वो बहुत ज्यादा बूस्टअप हो जाएगा और इसीलिए एसिडिटी जो है वो कॉज होगी. क्लियर? सो दीज आर द सोर्सेज ऑफ ऑर्गेनिक एसिड्स. ये था हमारे पास ऑर्गेनिक एसिड्स के सोर्सेज के बारे में. इन नेक्स्ट लेक्चर वी डिस्कस अबाउट द सॉल्ट्स. कहां से आए, क्यों आए, यूजेस क्या है, वो सारी चीजें हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे. थैंक यू.